में आवाज़ आती है वो ये आती है। हेलो गाइस, माय नेम इज़ हेमंत एंड आपका एक एपिक जर्नी के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं अगर आपके पास होंडा हाइनेस ओनर हो तो एक प्रॉब्लम आपको जनरली फेस हो रही होगी, वो मैं आपको दिखाता हूँ। वो है सीट की प्रॉब्लम। तो वो क्या है, ये सीट अपने जो इसका बेस है उस पर अच्छे से इंटैक्ट नहीं है, ये नॉइज़ करती है। और जब मैं गाड़ी की डिलीवरी लेने गया था उस टाइम मैंने ये पॉइंट नोटिस किया था, तो वहाँ मैंने शोरूम पे क्वेरी की थी यार इसकी सीट तो ऐसे मतलब नॉइज़ करती है। तो उन्होंने मुझे कहा था कि यार ये जो सीट का प्रॉब्लम है वो सभी जितने भी प्रोडक्ट हैं, जितने भी यूनिट हैं, उन सब के साथ ये प्रॉब्लम है। तो मैंने पर्सनली चेक किया था जितने भी हाइनेस हुआ करती, तो जनरली ये जो सीट की प्रॉब्लम है सभी के साथ है। तो आज इस वीडियो में मैं इस सीट को अच्छे से पूरी तरह फिक्स करने वाला हूँ, कोई नॉइज़ नहीं आएगी विदिन 2 मिनट। तो वीडियो को स्किप मत करना, ऐसे कर देना, वीडियो को ऐसे स्किप मत करना। सिर्फ ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूँगा, सिर्फ 2 मिनट में इस बाइक की जो सीट की प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। सो गाइस, सबसे पहले मैं सीट की बात करने वाला हूँ कि ये सीट जो प्रॉब्लम है वो किस तरह क्यों हो रही है। उसके बाद में इसकी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे और उसको विदिन 2 मिनट आपको मैं इस सीट को फिक्स करके दिखा दूँगा। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और सबसे अच्छी बात है कि आपके पास जो घर में जो भी जनरल सामान होता है उससे ही आप अपनी सीट को फिक्स कर सकते हो। कोई बाहर से कुछ खरीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है। तो चलिए सबसे पहले मैं सीट खोलकर आपको दिखा देता हूँ कि प्रॉब्लम हमारी जो CB350 है इसके साथ आती क्यों है। मैं फटाफट से सीट ओपन करता हूँ। तो मैंने इसकी सीट ओपन कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पर है। यहाँ पर आप देखते हो 1 2 3 4 5 और 6, ये जो 6 पॉइंट है जहाँ पर की सीट आपकी रेस्ट करती है, जो चेसिस में एक फ्रेम दिया हुआ है। और एक ये वो पोर्शन है जो इसका लीवर टाइप का, ये भी लूज रहता है। तो होता क्या है कि ये जहाँ पर टिकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। ये जो पाइप है, वो जो गुटके हैं वो यहाँ पर रेस्ट करते हैं, यहाँ पर और एक दो यहाँ पर। तो अभी सीन क्या हो रहा है, उस पाइप के बीच में जो जहाँ पर ये सीट टिकती है और ये जो गुटके हैं, ये जो 6 आपको गुटके टाइप के दिख रहे हैं, इनके बीच में कुछ गैप रह जाता है, जिसके कारण से वहाँ पर एक प्ले हो जाता है और प्ले के कारण सीट ऐसे ऐसे मूव करती है और वही नॉइज़ करता है। दूसरा एक ये बड़ा रीज़न है, जो पीछे से जो सीट में आवाज़ आती है वो ये आती है। तो इससे भी फिक्स करने वाले हैं। तो ये तो होगी सीट की बात की प्रॉब्लम क्यों आ रही है। अब करते हैं सॉल्यूशन पर। सॉल्यूशन के लिए आपको क्या क्या चाहिए मैं आपको दिखाता हूँ। एक तो इस तरह का फोम आपके घर में मिल जाएगा, जनरल सी चीज़ है। एक नाइफ आपके किचन में मिल जाएगा। अगर डबल टेप है तो वेल एंड गुड है, नहीं तो एक ये पेपर टेप आती है, ये मेरे पास अभी अवेलेबल है, मैं इसी से करने वाला हूँ। और दूसरा सीजर टेप को काटने के लिए। तो आपको करना क्या है कि ये इस तरह जो आपको फोम मिलेगा, इसमें से कुछ इस तरह के पीसेस काट लेने, इतने बड़े बड़े। मैं दिखाते हैं। यहाँ पर 6 पॉइंट है, 1 2 3 4 5 और 6 पॉइंट है। तो आपको 6 पीसेस इस तरह के काट लेने हैं और एक पीस पीछे के लिए, यानी टोटल 7 पीस आपको काटना है। अगर फोम आपको ज़्यादा मोटा लग रहा है तो आपको क्या करना है, इसको बीच में से स्प्लिट कर देना है कुछ इस तरह से। ये काफ़ी अच्छी थिकनेस का है। अगर इसे लगाएंगे तो शायद में भी हो सकता है कि सीट को आपको बंद करने में थोड़ा दिक्कत है। तो अगर इतना मोटा फोम आपके पास है तो उसको 2 पीस में कर लेना। अगर फोम इतना ही मोटा है या इससे थोड़ा सा मोटा है तो वो चलेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी मेरे 2 पीस हो गए हैं, तो मैं फटाफट से 6 पीस और एक पीछे के लिए 7 पीस आपको काट कर मिलता है। उसके बाद देखते हैं क्या करने वाले हैं। सो गाइस, मैंने जो है 6 पीसेस इतने काट लिए ताकि अच्छे से उस पर चिपक जाए। और एक पीस ये जो है, एक पीस या तो मैं डबल करके या फिर इससे पूरे के पूरे को बीच पीछे यहाँ पर इसमें डाल दूंगा, तो वही हमारा काम हो जाएगा। अब फटाफट से इसको प्लेस करते हैं कहाँ पे इसको करना है। तो मेरे पास ये टेप है, डबल टेप हो गया, डबल टेप से आप कर लेना। तो फटाफट से मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं कैसे करने वाला हूँ। कुछ इस तरह से लूप बना लेना, ये डबल टेप का काम करेगा। तो आपको हर जहाँ पर भी पॉइंट दिया हुआ है सीट में, यहाँ पर आपको
ये रख देना है और उसके बाद ये आपको यहाँ पर ये चिपका देना है। बस आपको इतना ही करना है, तो फटाफट से सभी पॉइंट पर चिपका कर आपको फटाफट से मिलता हो। तो गाइस मैंने सभी 6 पॉइंट पर जो फॉर्म है वो लगा दिया है। अब एक पॉइंट बचता है लास्ट का, जो कि है ये नॉइज़ पे ख़त्म करनी होती है, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा जो है अनोइंग है। तो इस केस में आपको क्या करना है, आपका जो ये लीवर है, आपको इस पर क्या करना है कि सीधे फोम का टुकड़ा लेना है और आपको इसके अंदर इसके नीचे रख देना सिंपली। इसमें चिपकाने वगैरह कोई चिपकाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब ये नॉइज़ भी पूरी तरह ख़त्म हो गई। अब फटाफट से सीट को प्लेस करते हैं और देखते हैं कि सीट की प्रॉब्लम जो नॉइज़ है वो फिक्स हुई है या नहीं। तो चलिए मैं फटाफट से इस सीट को प्लेस करता हूँ। तो अभी सीट फिक्स करके अब देखते हैं कि इसमें से नॉइज़ आ रही है या नहीं। पीछे की जो नॉइज़ है वो पूरी तरह ख़त्म हो चुकी है। जो नॉइज़ आ रही है वो मेरी हैंड की, जब सीट में हैंड को बार बार लगा रहा हूँ तो ये उसका साउंड है। बाकी सीट का अब कोई नॉइज़ नहीं है। साइड का नॉइज़ ख़त्म हो गया, साइड का नॉइज़ अब नहीं है। आप कितना भी ना साइड सीट हिल ही नहीं रही, तो ये नॉइज़ ख़त्म हो चुका है। तो गाइस यही था आज की वीडियो में। अगर आपके पास होंडा हाइनेस CB 350 है या 350 RS है और आपको सीट का कुछ सिमिलर इशू फेस हो रहा है, तो आप उसे घर पर ही विदिन 2 मिनट फिक्स कर सकते हो। तो गाइस यही था आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। जल्दी मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।